Hello everyone, welcome to my business studies class, my dear students. And today I am continuing the same chapter marketing. In my previous video I have covered functions of marketing. There I have told you about and explained with example about the 12 functions of management. Today I am starting with marketing mix. Really chapter starts from here. Marketing mix. What is marketing mix? It is the mixture of combination of four main elements of marketing. That is, you can say marketing includes these main four contents. These are product, price, place, promotion. It means, first of all, you must have any product in your hand. Then you will decide about the prices of that product. Then you will, to increase its utility and consumption, you will make it available, you will make the product available on different parts of the country, that is place, utility. And third, last one is promotion. Promotion means the efforts done to increase the sales or to inform the customers about the product. So all the combination of these four P, these are known as four P's. That is product, price, place, promotion. These four P's are the main content, main part of marketing mix. And marketing mix cannot be completed without attempting these four P's. So step by step we will discuss all these P's. Let's start the very first P, that is product. The very first is product. It means you should have some product in your hand. Product is simply a bundle of utility. It can be tangible as well as intangible. तो product क्या है? हमारे customers की needs को satisfy करता है, needs and wants को पूरी करता है. It can be tangible or intangible. And similarly, it includes goods as well as services. इसमें services भी आएंगी, goods भी आएंगी. And all the decision related to offering the product will come under this product mix. All these are known as mix. It means product mix, price mix, place mix, and promotion mix. Here mix means what? That in product mix, you have to take all decision related to product. Right? Product से related सारे decision जहां पर लिए जाएंगे, that will be product mix. उसे हम product mix कहेंगे. तो product is simple, you can say it is a bundle of utility and it can be tangible as well as intangible. It can be goods or services also. And while we are making the product, we have to take so many decisions related to the quality of product, shape, color, design, and packaging of the product, its labeling, its packaging also. All the decision comes under product mix. So here mix means हमें एक ही product से related इतने सारे decisions लेने हैं, इतनी सारी चीजों के बारे में सोचना है, उसकी शेप, कलर, डिजाइन, उसके वैरायटी, कितनी रेंज होगी, कितने वैरायटी में हम प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे, एज वेल एज द ब्रांडिंग, पैकेजिंग, लेबलिंग. सो कॉम्बिनेशन और मिक्सचर ऑफ ऑल दिस डिसीजन इज नोन एज प्रोडक्ट मिक्स. सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल स्टार्ट द मेन, you can say functions in a product, main components of a product. So here we have to study branding, packaging and labeling. आजकल तो branding जो एक ऐसा topic है, brand name. आजकल के बच्चों को, teenagers को, आप जैसे students को branding समझाना कोई मुश्किल काम नहीं है. Because you people always trust in brand. Isn't it? आज के time में पहले क्या होता था, simple जमाने थे, मान लीजिए हमें आटा खरीदना है, हम सिंपली दुकान पर जाके कहते थे भैया 10 किलो आटा दे दो. पर अब आटे को भी आटे के नाम से नहीं, आशीर्वाद है, शक्ति भोग है और बहुत सारे ब्रांड्स हैं मार्केट में अवेलेबल, हम उस नाम से खरीदते हैं. इसी तरीके से नमक खरीदना है और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, कपड़े हैं नॉर्मली, तो हम नॉर्मल कपड़े ही खरीदते थे वहां पर. अब तो उसमें भी हम नाइकी, लेवाइस, प्यूमा, एडिडास, इन सब चीजों के नाम लेकर हम उन पर्टिकुलर शोरूम्स पर जाते हैं. तो ये ब्रांड कैसे बनता है,
कैसे ये ब्रांड क्रिएट होते हैं, कैसे ये ब्रांड इतने पॉपुलर होते हैं, वी विल स्टडी इट इन ब्रांडिंग. सो लेट्स स्टार्ट विद ब्रांडिंग. ब्रांडिंग मीन्स टू गिव ए पर्टिकुलर नेम टू योर प्रोडक्ट. आपके प्रोडक्ट को हम एक पर्टिकुलर नाम दे देते हैं और उस नाम से ही वो प्रोडक्ट पॉपुलर होता है मार्केट में, और उसी नाम से वो प्रोडक्ट मार्केट में जाना जाता है. कस्टमर उसी नाम से प्रोडक्ट की डिमांड करते हैं. That is branding. But it is not an easy task. जैसा देखने और सुनने में लग रहा है आसान, लेकिन we have to do a lot of work on this branding. Product का नाम decide करने से पहले कि किस नाम से हमारा product market में launch होगा, और वो नाम भी हो सकता है, कुछ words भी हो सकते हैं, कोई sign भी हो सकता है. Sign means अलग अलग product के, जैसे Nike का जो sign है वो like this है, ठीक. इस तरह से एक एंकर कंपनी आती है, उसका जो साइन है लाइक दिस है. तो अलग अलग, अभी दिवाली सीजन गया है रिसेंटली, तो दिवाली सीजन में कॉक ब्रांड जो क्रैकर्स होते हैं वो बहुत फेमस रहते हैं. तो कॉक, उन पे कॉक बना भी होता है, मुर्गा बना भी होता है, ताकि ये साइन इसलिए होते हैं ताकि जो लोग इलिटरेट हैं, जो लोग पढ़ नहीं सकते, वो उस साइन को या उस मार्कर को देखकर प्रोडक्ट की पहचान कर सके. क्लियर. तो प्रोडक्ट में जो ब्रांड है, सबसे पहले हमें अपने प्रोडक्ट को कुछ नाम देना है पर्टिकुलर. बहुत सारे, जैसे सोनी है, सैमसंग है, एलजी है, विम है, रिन है, निप है, डेटॉल है, ये सब क्या है? ये सब इनके ब्रांड नेम से पॉपुलर हो चुके प्रोडक्ट्स हैं. अब जैसे कोई सोनी कहता है तो एकदम हमारे दिमाग में सोनी की सारी इलेक्ट्रॉनिक रेंज हमारे दिमाग में आ जाती है, सोनी के सारे प्रोडक्ट, चाहे उसमें टेलीविज़न है, चाहे उसमें मोबाइल फ़ोन है, चाहे उसमें और जितने भी सोनी के हैंडी कैम्स हैं, सब हमारे दिमाग में एकदम पिक्चर सी, एक वीडियो सी चल जाती है सोनी के नाम से ही. तो वो क्या है कि सोनी एक ब्रांड नेम पॉपुलर हो चुका है. तो इस ऐसे नेम्स को पॉपुलर कराने के लिए बिजनेसमैन हैज टू डू ए लॉट ऑफ एफर्ट. सो लेट्स सी व्हाट ही हैज टू डू, हाउ मेनी स्टेप्स, हाउ मेनी फंक्शन ही हैज टू मेक बिफोर मेकिंग द और डिसाइडिंग द ब्रांड नेम. तो सबसे पहले ब्रांड नेम में जो कुछ पॉपुलर टर्म्स हैं, आई विल डिस्कस ऑल देम विद यू. द वेरी फर्स्ट इज ब्रांड. ब्रांड में सिंपली आइडेंटिफिकेशन ऑफ ए प्रोडक्ट, इट मीन्स कोई नाम, कोई सिंबल, कोई मार्क, कोई डिजाइन, ये सब चीजें, इनका कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, इनमें से कोई एक भी हो सकता है, ये सब चीजें जब मिलकर किसी प्रोडक्ट पर हम लगाते हैं, यूज करते हैं, दैट इज नोन एज ब्रांड. एंड ब्रांड नेम, सेकेंड इज ब्रांड नेम. ब्रांड नेम मीन्स द नेम विच कैन बी स्पोकन, जिसे बोला जा सके, दैट इज ब्रांड नेम. और थर्ड इज ब्रांड मार्क. मार्क जैसे अभी अभी मैंने बताया आपको कि हमने कोई ऐसे निशान लगा दिया, इस तरह का कोई निशान लगा दिया, जैसे थ्री लाइन्स एडिडास की, लाइक दैट. तो जब इस तरीके से हम कोई मार्क, कोई साइन, कोई सिंबल अपने प्रोडक्ट के लिए डिसाइड करते हैं, चूज करते हैं, दैट बिकम्स ब्रांड मार्क. देन नेक्स्ट इज ट्रेडमार्क. जब हम इस ब्रांड मार्क को रजिस्टर्ड करा लेते हैं, अपने इस ब्रांड ब्रांड मार्क को हम लीगल प्रोटेक्शन दे देते हैं, सो दैट नो अदर प्रोड्यूसर कैन यूज द सेम. हमारा ये जो ब्रांड मार्क है, कोई और प्रोड्यूसर चुरा ना सके, कोई और प्रोड्यूसर अपने प्रोडक्ट पे यूज ना कर सके, तो हम इस नाम को या इस मार्क को रजिस्टर्ड करा लेते हैं, दैट बिकम्स ट्रेडमार्क. सो ए ब्रांड नेम बिकम्स ट्रेडमार्क. एंड दिस वॉज ऑल अबाउट द ब्रांडिंग, दैट कैसे हम अपने प्रोडक्ट की ब्रांडिंग या ब्रांड नेम डिसाइड करते हैं. तो हम इतना सब क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे एक रीजन है. ब्रांड नेम को